जैए शिरीराम दोस्तों, मैं आपके सामने हाजिर हूँ एक बहुत ही छोटी और सुन्दर सी कहानी के साथ यह कहानी आपको बहुत अच्छी शिक्षा देगी एक बार इंदर देवता सभी किसानों से बहुत करोधित हो गए, बहुत रिष्ट हो गए और उन्होंने किसानों को यह श्राब दे दिया कि साथ वर्षों तक अब बारिश नहीं होगी तो सभी किसान व्याकुल हो गए और वह इंदर देवता के पास गए उन्होंने हाथ जोड़कर विंती की हे प्रबु यदि साथ वर्षों तक बारिश नहीं होगी तो हम फसल नहीं होगा पाएंगे तो यह सुनकर इंदर देवता ने इस सारी बात का श्रे भगवान शिव को दे दिया और कहा कि जब भगवान शिव डमरू बजाएंगे तब ही बारिश होगी तो यह सुनकर सारी किसान निराश होकर धरती पर लोट आए तो सभी किसानों ने अपना काम छोड़ दिया खेती करनी छोड़ दी और साथ वर्ष बीतने की परतीक्षा करनी शुरू कर दी तो इतने में एक किसान निरंतर खेती करता और अपनी वही दिन चर्याता प्रती दिन पालन करता तो सभी किसानों ने उस पर पहले तो मजाख उड़ाया और उस पर हसने लगे परन्तु फिर उन्होंने उससे जाकर पूछा कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो जब तुम्हें पता है कि फसल नहीं उग पाएगी साथ वर्षों तक बारिशी नहीं होगी तो तुम ऐसा क्यों कर रहे हो तो उस किसान ने जवाब दिया कि साथ वर्षों के पश्चात कहीं मैं खेती करनी भूल ना जाऊं। इसलिए मैं प्रती दिन खेती करता रहता हूं। वह किसान वहां से लोट गए और वह किसान अपनी पूरी महनत मुशक्कत से खेती करता रहा। यह देख उपर बैथी माता पारवती को उस पर दया आ गई। और माता पारवती ने भगवान शंकर से कहा कि यदि साथ वर्षों तक उसके बाद आप दमरू बजाना भूल गए तो यह सुनते ही भगवान शंकर के मन में भी आया बात तो सही है और उन्होंने तब ही दमरू जाना शुरू कर दिया जब उन्होंने डमरू बजाया तो भारिश होने लगी वह किसान के मुख मंडल पर एक सुन्दर सी मुस्कान आ गई। वह बहुत खुश हो गया और वह अमीर हो गया उसकी फसल भी उग गई और वह बहुत प्रसन हो गया बाकी सभी किसान बहुत नि रूक गया है परण्तु जो व्यक्ति निरंतर थोड़ा-थोड़ा कारे करता रहेगा अपनी दिन चर्या को करता रहेगा वैए एक दिन जरूर सफल होगा कई ऐसा ना हो बाकी यह करोना कालके खतम होते ही अपनी दिन चर्या को न भूल जाये इसलिए थोड़ा-थोडा कार रोज करते रहें और जब यह करोना खतम होगा तो तब आप उसी रूची के साथ अपने दिन चर्या को निभाप आओगे यदि आपको कहानी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को जए श्री राण